पण लिखूं कया जद देखे है आडावड़ ऊंचो ही ओलियां सितोड़ खड़ो है मंगरा पर विकराल भूत सीलियां छिया। जद याद करूं हल्दी घाटी नैना में रकत उतर आवे सुख दुख रो साथी चे तकड़ो सूती सी हुक जगा जावे। मर डूब चढ़ू भर पानी में झूठा ही गाल बजावे हो